फागू जी आपके फरमाइश पर बहुत ही प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को भी किसी अन्य नाम का रिंगटोन या शायरी सुनना है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए सुनाते हैं। फागू जी आप कहाँ पर बैठे हैं, अगर बिछावन पर लेटे हैं तो जग जाइए, आपका फ़ोन बहुत देर से बज रहा है। फागू जी अगर सुन पा रहे हैं तो कृपया बिछावन पर से उठ जाइए और फ़ोन रिसीव करके बात कर लीजिए। प्लीज फॉर द कॉल फागू जी।